तो गाइस आज मैं आया था पोल्ट्री फार्म में कॉलेज की असाइनमेंट की कुछ पिक्स कलेक्ट करने के लिए यहाँ पर, जो हमें चाहिए होता है। और फिर यहाँ आने के बाद बहुत सारे पिक्स हमने कलेक्ट कर लिया था और ये रहे वो सारे पिक्स, आप लोग देख लो। और इस पिक को कलेक्ट करने के बाद हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना थोड़ा बहुत वीडियोस भी बनाया जाए, तो एक वीडियो बनाएं। ये देखो आप लोग वीडियो, अगर आपने नहीं देखा ये तो मेरे चैनल में है, आप लोग देख सकते हो वहाँ पे जाके। और चैनल को भी कर देना सब्सक्राइब, ताकि ऐसी और मज़ेदार वीडियोस अब आगे मिस ना करो, ताकि इसीलिए चैनल को भी कर देना सब्सक्राइब। और तब तक के लिए बाय बाय।